अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब। तो जनाब यहाँ पे मैं अपने लिए नाश्ता बना रही थी, जो कि मैं फ्रेंच टोस्ट बना रही थी। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे फ्रेंच टोस्ट के लिए मिक्स कर ली हैं और साथ ही साथ मैंने चाय भी रख दी थी। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। तो यहाँ पर मेरे फ्रेंच टोस्ट भी रेडी हो गए थे और साथ साथ ये मेरी चाय बन रही है। अब तो जी इसके बाद जो है वो मेरा वही रूटीन का जो डे है वो स्टार्ट हो जाएगा चाय और नाश्ता करने के बाद जो है। अब देखते हैं कि आज ऑर्डर की सूरत हाल क्या रहती है। ये है ट्यूसडे वाला दिन। तो यहाँ पर मैंने अपनी डिवाइस जो है वो अब ऑन कर ली है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर कि टाइमिंग जो है वो 8:45 की आ रही है। 8:45 पर ये ओपन हो जाएगी। अब मेन्यू में मैं जो है वो देखूँगी कि अगर मेरे पास कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है तो मैं उसको ऑफ़ किस तरीके से करना है। तो यहाँ पर मैं गई हूँ इस पे और इसको अनअवेलेबल टुडे कर दिया है, क्योंकि मेरे पास अभी आटा जो है वो गूँधा हुआ नहीं है। तो यहाँ पे मैंने जो भी मतलब पराठा है, रोटी है, रोल है, इस तरह की चीज़ें हैं वो मैंने ऑफ़ करनी थी आज के लिए। तो यहाँ पर मैं ब्रेकफ़ास्ट के ऑप्शन में गई और यहाँ पर मैंने सिंपल पराठे पर जो है वो क्लिक किया और उसके बाद मैंने अनअवेलेबल टुडे, अनअवेलेबल अंटिल और अनअवेलेबल इंडेफिनिटली 3 ऑप्शन होते हैं। तो मैंने अनअवेलेबल टुडे पर जो है वो क्लिक कर दिया और उसको सेलेक्ट कर लिया। इसी तरह मुझे और भी जो चीज़ें ऑफ़ करनी होंगी वो मैं इसी तरीके से पहले मेन्यू पे जाके उस आइटम पे क्लिक करूँगी और उसके बाद जो है अगर हमें किसी स्पेसिफ़िक डे तक ऑफ़ करना होता है तो हम अंटिल जब तक हमें करना है हम उस पर क्लिक करके उसको सेट करते हैं। तो लेकिन मुझे तो सिर्फ़ अभी के लिए करना है। तो जैसे ही मेरा आटा जो है वो गूँध जाएगा, रेडी हो जाएगा, मैं ऑन कर दूँगी। ज़रूरी नहीं है कि मैं अनअवेलेबल टुडे का मतलब है कि पूरा दिन ही ऑफ़ रहेगा, लेकिन फ़िलहाल ऑफ़ रहेगा। तो जहाँ पर जितनी भी ऐसी चीज़ें थी जिसमें आटा यूज़ होना था वो मैंने ऑफ़ कर दिए। ये रोल थे जिनमें आटा यूज़ करती हूँ मैं जिसकी पूरी बनाने के लिए, तो ये भी मैंने यहाँ पर सारे तीनों को ऑफ़ कर दिया। मीन्स कि हम अपनी मर्ज़ी से अपने मेन्यू को ऑफ़ और ऑन कर सकते हैं। अगर हमारे पास कोई चीज़ अनअवेलेबल है उस टाइम तो हमें उसे ऑफ़ कर देना है ताकि उसका ऑर्डर ना आए। तो यहाँ पर मैं यही चेक कर रही थी। अब यहाँ पर जैसे रोटी है इसको मैंने जो है वो ऑफ़ कर दिया है आज के लिए। यहाँ पर मैंने जो है वो मेन्यू अपना सेट कर लिया था अभी के लिए और उसके बाद मेरे पास एक ऑर्डर आ गया था जिसमें मेरे पास 3 चीज़ें थीं और हालांकि मैंने ऑफ़ किया था सब कुछ, उसके बावजूद ये एक चीज़ रह गई थी जिसमें पराठा था। तो वो मैंने एडिट करके ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया था और यहाँ पर मैं जो है वो अब दोनों चीज़ें, मेरे पास अब 3 आइटम का ऑर्डर था लेकिन इसमें से मैंने एक जो है एडिट कर दिया था। तो अब मेरे पास एक फ्रेंच टोस्ट बनाना था मुझे और एक मसाला टोस्ट बनाना था। तो ऐसा भी हो जाता है कभी हम भूल भी जाते हैं कि हमने इतनी चीज़ें मतलब अनअवेलेबल की हैं जो हमारे पास नहीं है, लेकिन उसके बावजूद कोई चीज़ रह गई है। तो ये अक्सर कभी कभार हो जाता है, ज़ाहिर सी बात है, हम भी इंसान हैं। तो यहाँ पर मैंने जो है वो दोनों चीज़ें जो है फ्रेंच टोस्ट और मसाला टोस्ट, इनको मैंने जो है वो अब मैं रेडी कर रही हूँ। मैंने पहले फ्रेंच टोस्ट के लिए जो बैटर था वो बना लिया था। अगर हम एक बना के फिर दूसरे का इंतज़ार करेंगे कि भाई पहले हम एक रेडी कर लें फिर दूसरा करेंगे तो ऐसे बहुत लेट हो जाएगा ऑर्डर। तो दोनों चीज़ें मैंने साथ साथ ही 2 प्लेट्स ले ली थी अलग अलग और दोनों में मैं अलग अलग बैटर जो है वो मैं रेडी कर रही थी। इसी तरह मैंने 2 जो है वो तवे भी रख लिए थे और दोनों में मैं अलग अलग बनाऊंगी ताकि जो है वो टाइम पर जो है ऑर्डर रेडी हो जाए। हालांकि इतनी कोई हार्ड चीज़ें नहीं थी, इजी थी। 2 टोस्ट ही बनाने थे। पराठा तो मेरे पास था नहीं तो आटा तो मैंने उसको वो कर दिया था, एडिट कर दिया था। अक्सर ऐसा भी होता है जब हम एडिट करते हैं तो ऑर्डर कैंसिल भी कर देते हैं कस्टमर। तो लेकिन ये है कि ये वाला ऑर्डर कैंसिल नहीं हुआ और कुछ नहीं भी करते, बाकी आइटम्स ले लेते हैं। और यहाँ पर मैंने इन दोनों को रेडी कर लिया था और अब मैंने इनको पैक भी कर दिया था। और अब आजकल राइडर जो हैं वो टाइम पर आ जाते हैं। अब यहाँ पर जो है ये ऑर्डर रेडी हो गया और पैक भी हो गया। अब राइडर आएगा तो इसको रिसीव कर लेगा। अब जो है यहाँ पर मैं चिकन मलाई हांडी घर के लिए बनाने के लिए तैयारी कर रही थी। तो यहाँ पर मैंने काली मिर्च और जीरा ले लिया, थोड़ा थोड़ा उसको मैंने भून लिया यहाँ पर।
और यहाँ पर मैंने हांडी रख ली है और उसके अंदर मैंने थोड़ा सा तेल डाल के उसको गर्म करके मैंने इसके अंदर रफली चॉप जो है वो 2 प्याज मीडियम साइज़ के डाल दिए। उनको मैं थोड़ी देर पकाऊंगी और इसके साथ ही मैं इसमें 1 टमाटर और 2 हरी मिर्च ये भी रफली चॉप करनी है और इसको भी मैं रफली चॉप करके इसमें डाल दूँगी और इन तीनों चीज़ों को थोड़ी देर पका लूँगी कि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर जो है जनाब इसका थोड़ी देर पकाने के बाद जब मुझे लगा कि अब ये कच्चापन इसका ख़त्म हो गया है प्याज का, तो मैंने इसको निकाल लिया था तीनों को। अब इसके बाद मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है इस हांडी में और इसमें मैं जो है अब चिकन लूँगी और चिकन इसमें फ्राई करूँगी। ये मैंने 500 ग्राम तकरीबन आधा किलो के करीब है चिकन, तो वो मैंने ले लिया। अब मैं इसमें ये फ्राई करूँगी। जब इस पर गोल्डन ब्राउन कलर आने लगेगा तो इसमें मैं लहसुन अदरक का जो पेस्ट है वो ऐड कर दूँगी और उसके साथ दोबारा इसकी भुनाई करूँगी। लहसुन और अदरक डालने के बाद इसको थोड़ी देर भूनने से इसमें और अच्छा फ्लेवर आता है। अब मैं इसको थोड़ी देर और भूनने के बाद इसमें जो है वो मैं मसाले ऐड करूँगी। बहुत ही सिंपल है और बहुत अच्छा बनता है। नमक ऐड करूँगी मैं इसमें, मैंने नमक ऐड कर दिया। अब मैं लाल कुटी हुई मिर्च ऐड करूँगी और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी लाल पिसी हुई मिर्च। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। ये वही ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर मैंने बना लिया था, हाँ, और ये मैंने इसमें आधा डाला है और आधा रख दिया था और साथ ही दही डाल दी थी। और अब मैं इनको भूनूँगी। दही डालने के बाद मैं दही के साथ इन मसालों को भूनूँगी। थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें हम जो है वो जो हमने टमाटर प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है जिसको हमने पका के उसको ठंडा करके हमने तो उसको हमने ग्राइंड कर लिया था। अब जो है वो इसमें हमने ऐड कर दिया और इसके साथ हमने इसको जो है वो अब इसकी भुनाई करनी है। थोड़ी देर इसको भूनने के बाद हमने इसको थोड़ी देर के लिए ढक देना है और इसमें हम हाफ़ कप पानी भी शामिल करेंगे और इसको ढक देंगे। जब हम 10 मिनट के बाद ढकने के बाद हम इसको खोल के फिर इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे और इसमें हम वो जो बचा हुआ मसाला था ना ज़ीरा और काली मिर्च का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और साथ कसूरी मेथी भी ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। और यहाँ पर गोश्त अच्छे तरीके से गल चुका था और यहाँ पर अब जो है वो मैंने इसमें मलाई ऐड कर दी है। ये घर की मलाई है, आप क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है वो मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया थोड़ा सा और इसके बाद इसको थोड़ी देर और पका लिया है हल्की आंच पे। अब इसको मैंने जो है वो ढक दिया 5 मिनट के लिए मलाई ऐड करने के बाद और ये मसाले डालने के बाद। उसके बाद ये रेडी हो जाएगा और हम इसकी गार्निशिंग कर लेंगे। अब ये देखें इसकी ये लुक आई है और बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा था और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। अब जो है बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी। तो जनाब यहाँ पर अब इसकी गार्निशिंग के लिए हम हरा धनिया कट कर लेंगे और हरी मिर्च कट कर लेंगे। जिस तरीके मर्ज़ी से आप इसको अच्छे तरीके से गार्निश करें। तो मैंने तो यहाँ पर इस तरीके से इसको पे हरा धनिया और हरी मिर्च डाल दी थी और ये थी इसकी फ़ाइनल लुक। तो आप लोग बताइएगा ये कैसा लग रहा है आप लोगों को और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत अच्छा बनता है। और अगर आप लोग इसको ट्राई करें तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।